दोस्तों, मैं हूँ हासिम बाजार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ को देख पा रहे होंगे होंडा गेजिया है दोस्तों। और इसमें दिक्कत इस तरह का आया है, ये गाड़ी सर्विसिंग में आया था, इसमें सर्विसिंग कर चुके हैं और फिल्टर विल्टर भी सब नया डाले हैं दोस्तों। पर दिक्कत इसमें है, साउंड का इशू है, इंजन में नॉइज कर रहा है। और गाड़ी स्टार्ट करके आपको बताते हैं। तो इस तरह से चाबी को ऑन करेंगे, देख पा रहे होंगे, गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे, गाड़ी स्टार्ट है हमारा। और आपको आवाज़ सुना दूँ यहाँ पर, सुनने में आ रहा होगा किट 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 आवाज़ कर रहा है। इधर से भी आ रहा है दोस्तों, इस तरह से आपको सुना दूँ यहाँ पर। इधर से साउंड ज़्यादा मालूम पड़ रहा है। गाड़ी को ऑफ करते हैं। तो दोस्तों, इस तरह का साउंड है इसके अंदर। इसको हम सीट को पहले ओपन करते हैं। सीट ओपन करने के लिए नॉर्मली दोस्तों आप लोगों को मालूम ही है, सीट को बाहर करते हैं, आगे का आपको बताते हैं। तो सीट को हम ओपन कर चुके हैं दोस्तों, देख पा रहे होंगे। यहाँ का 12 नंबर 2 बोल्ट होता है, 10 नंबर बोल्ट इधर होता है, और 2 स्क्रू इधर रहता है, और 2 स्क्रू इधर रहता है दोस्तों। ये भी खोलना पड़ता है गेजिया में, तब हमारा सीट बाहर आता है। अब इस तरह से हम सीट को बाहर ले लेंगे, देख पा रहे होंगे पूरा तरह से हमारा खुल चुका है। सीट को हम साइड में इसको रख देंगे इस तरह से। ये हमारा हो चुका है दोस्तों। और गाड़ी डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे इस तरह ओपन से, और आपको सुनाएंगे साउंड किस तरह से है, कहाँ से साउंड कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, साउंड से ही पकड़ना पड़ता है। आवाज़ जिस तरह से इंजन का होता है, बहुत सारा आवाज़ होता है दोस्तों, बहुत सारा प्रॉब्लम आता है। कभी टाइमिंग चेन का आवाज़ रहता है, कभी ट्रैफिक का रहता है, तो कभी और अदर आवाज़ रहता है, बहुत तरह का इशू रहता है दोस्तों। तो साउंड सुन के ही समझ में आता है। साउंड सुनने के बाद ही जज करना पड़ता है दोस्तों कि ये साउंड आखिर है कहाँ से और किस जगह से इस तरह से आवाज़ कर रहा है। तो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे इस तरह से, और आपको आएंगे इस तरह से। गाड़ी स्टार्ट है हमारा, और आपको साउंड सुनना है यहाँ पर। तो आपको लग रहा होगा दोस्तों कि टाइमिंग चेन में इसमें है, टाइमिंग चेन का हमारा साउंड डाला है। पर दोस्तों, टाइमिंग चेन में आवाज़ नहीं है, क्योंकि टाइमिंग चेन का साउंड इस तरह से नहीं होता है। और आपको बताते हैं किस तरह का साउंड है। गाड़ी को इस तरह से रेस करेंगे इधर आके, साउंड जो है दोस्तों कलों में ही आता है, सुनने में आ रहा होगा आपको। आवाज़ कर रहा है, काय का साउंड है दोस्तों। ये दोस्तों हमारा दिख पा रहा होगा आपको, पूरा अप डाउन हो रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है। यहाँ पर दिखा दे रहा कितनी मार रहा हो, पूरा हमारा हिल रहा है। पा रहा हो दोस्तों, आपको एकदम गौर से देखे, इधर ध्यान डाल के। तो आपको दिख पा रहा होगा फलक हमारा ऊपर नीचे अप डाउन हो रहा है। यहाँ पर ऊपर देखिए, इस जगह पे हमारा साइड रहता है, देख पा रहे हैं। और हमारे यही फलक का साउंड है, फलक हमारा प्रॉपर, फलक हमारा रूल है, कंफर्म है। यहाँ से गाड़ी को ऑफ करते हैं और आपको लाइव बताते हैं यहाँ पर इस तरह से। ये पलक केब है दोस्तों, यहाँ पर दिखा दें आपको, देख पा रहे होंगे पूरा तरह से पलक हमारा लूज है। तो केब को पहले हम बाहर निकाल लेंगे इस तरह से, और लाइव बताएंगे, देख पा रहे होंगे यहाँ पर पलक दोस्तों पूरा तरह से लूज है। पता नहीं कहाँ पर ये खुलवाए थे, जो भी पलक लगाया दोस्तों खाली फंसा के छोड़ दिया है। पूरा तरह से देख पा रहे हैं हिल रहा है ये, और यहीं से हमारा कंप्रेसर भी कर रहा है, साउंड कर रहा है। तो दोस्तों, इस तरह से अपने भाई लोग से हमारा विनती है कि इस तरह से काम ना करें, क्योंकि हम लोग का नाम ख़राब होता है दोस्तों, और इस तरह से काम करने से। तो छोटा सा प्रॉब्लम था दोस्तों, देख पा रहे हैं। पलक को हम खोलेंगे इस तरह से, देख पा रहे हैं पूरा लूज है, और ये हाथ से ही खुल जाएगा दोस्तों। यहाँ पर दिखा दो आप इस जगह पे,
पूरा तरह से हमारा पलक लूज है और ये हाथ से ही खुल जा रहा है, देख पा रहा होगा। पलक को हम पूरा ओपन करेंगे और उसके बाद आपको दिखाते हैं। दोस्तों इस तरह से काम करने से भाई नाम खराब होता है, इस तरह से काम ना करें। तो पलक हमारा देख पा रहे हैं प्रॉपर तरह से है और हमारा पलक यहाँ पर लाइव दिखा दे दोस्तों आप इस तरह से। ये काफ़ी टाइम से इस तरह से लगा हुआ है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा थ्रेड हमारा भर चुका है, देख पा रहा होगा दोस्तों। इस जगह पे प्रॉपर दिखा दे आपको, यहाँ पा रहा होगा इस जगह पे इतना हमारा इसमें कचड़ा मट्टी भर गया दोस्तों, क्योंकि हमारा पलक इतना ही टाइट था और इतना हमारा कम से कम 5-4 चूड़ी ये हमारा बाहर था। तो दोस्तों इसको प्रॉपर साफ़ करते हैं पलक को और इसको लगाते हैं परफेक्ट तरह से, उसके बाद दिखाते हैं आपको साउंड होता है या नहीं होता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पलक को हम परफेक्ट तरह से साफ़ कर चुके हैं दोस्तों, देख पा रहे होंगे ये सब परफेक्ट तरह से साफ़ किए हैं और इसको हम लगाते हैं दोस्तों, और लगाने पर डायरेक्टली आपको बताते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हो दोस्तों पलक को हमने टाइट कर चुका है और इसका पलक केप को हम उसी तरह से लगा देंगे इस तरह से। यहाँ पर पलक केप को अटैच कर दें इस तरह से और लाइव बताएंगे दोस्तों। गाड़ी को स्टार्ट करेंगे डायरेक्टली इस तरह से, चाबी को ऑन करेंगे यहाँ पर और डायरेक्ट साउंड को सुनाएंगे आप सुन पा रहे होंगे। तो साउंड हमारा स्मूथ हो गया, किसका जो साउंड था वो उसमें खत्म हो चुका है, सुन पा रहे होंगे। किसके जो साउंड था वो खत्म हो चुका है। यहाँ पर सुनने में आ रहा है एकदम साउंड स्मूथ हो गया दोस्तों, कोई तरह का आवाज़ नहीं है। कोई साउंड नहीं, परफेक्ट तरह से हमारा हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से जब आता है कोई प्रॉब्लम तो पहले उसको देखें दोस्तों, प्रॉपर तरह से समझे। उसके प्रॉब्लम जहाँ से रहता है दोस्तों वहाँ प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है और प्रॉब्लम को बाहर करना पड़ता है। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। आज तक की वीडियो यहीं करते हैं एंड।